अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा चैनल जिसका नाम है ऐसे क्यों। दोस्तों आज हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग और रिव्यू लेकर आए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हमारे पास एक वायरलेस माउस और वायरलेस कीबोर्ड है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त इसकी क्वालिटी है। इसकी प्राइस भी ज़्यादा नहीं है, चीप प्राइस में अवेलेबल है मार्केट में, और क्वालिटी और इसकी हर चीज़ बहुत ज़बरदस्त है। तो अगर जैसे कि इसके ऊपर सबसे पहले हम इसके बॉक्स के ऊपर की बात करेंगे, इसके ऊपर बॉक्स पे क्या क्या मेंशन है, इसके क्या क्या स्पेसिफिकेशंस हैं, इसमें क्या क्या फीचर्स दिए गए हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि ये वायरलेस 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पे वर्क करता है, तो जो कि एक बहुत अच्छी ज़बरदस्त बात है। इसके अलावा अगर यहाँ पे बात करें तो ये इसकी क्वालिटी के हवाले से और इसके स्पेसिफिकेशंस के हवाले से बताया हुआ है कि ये विंडोज़ XP 2000 और ये 7 और तकरीबन सभी विंडोज़ पे ये इजीली वर्क करता है। तो ये कुछ इस तरह का इसका डिज़ाइन है, जिसे आप देख सकते हैं। ये इसका इस तरीके का डिज़ाइन है, ये इसका माउस इस तरीके का है, ये कीबोर्ड और ये इसका सेंसर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एडवांस वायरलेस माउस सीरीज़ लाइफ इज लिमिटलेस गेम विदाउट आर्टिस्टिक स्टेट। तो इसका मॉडल नंबर है यहाँ पे आप, ये मॉडल नंबर आप इसका लाजमी नोट करना है, HK3800 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस कॉम्बो। तो यहाँ पे अगर बात करें तो साइड पे इन्होंने कुछ मेंशन किया हुआ है कि ये 10 मीटर्स इसकी रेंज है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है, और ये एक्चुअल में इतनी है। हम इसको यूज़ कर चुके हैं, इसका इस्तेमाल इतनी रेंज पे कर चुके हैं। तो इसकी जो सेल की इन्होंने लाइफ बताई है वो 12 मंथ है। तो यहाँ पे 100 DPI कुछ इसके बारे में बताया हुआ है। यहाँ पे डेस्कटॉप वायरलेस ऑप्टिकल कम्बिनेशन, वायरलेस रिसीविंग डिस्टेंस, 10 मीटर, लॉन्ग बैटरी लाइफ। इस साइड पे बात करें तो अगेन इसका मॉडल नंबर है, ये चीज़ है। अगर यह साइड पे बात करें तो इसका मॉडल नंबर दिया गया है, और अगर यहाँ पे बात करें तो वही चीज़ें इन्होंने मेंशन की है, इसकी लेंथ वगैरह ये वो। तो ये इसके फ्रंट पे भी आई थिंक हमने बात कर ली है। तो इसके बैक साइड के हवाले से अगर बात की जाए तो इसकी बैक साइड पे HK3800 इन्होंने मेंशन किया हुआ है, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस कॉम्बो। और यहाँ पे इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताया हुआ है कि 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस फ्रीडम है, अप टू 6 मंथ ऑफ बैटरी लाइफ। और यहाँ पे HD स्क्रीन प्रिंटिंग UV करैक्टर्स के, ये जो इसके बटन्स के ऊपर इन्होंने करैक्टर्स लिखे हैं, ये HD स्क्रीन प्रिंटिंग UV करैक्टर्स हैं। तो ये मतलब इतनी जल्दी रिमूव होने वाले नहीं हैं और बहुत अच्छे वर्क करेंगे। तो इसके अलावा यहाँ पे अगर बात करें तो 3 एडजस्टेबल स्पीड है, इसके माउस के ऊपर बटन दिया हुआ है। तो उसके हवाले से बात करेंगे, आपको दिखाएंगे। यहाँ पे मेड इन चाइना और ये विंडोज़ का बताया हुआ है, यहाँ इसका बार कोड दिया हुआ है। तो चलिए इसको अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, इसको खोलते हैं। तो यहाँ से ये इजीली इसको हम इसकी अनबॉक्सिंग कर सकते हैं। तो ये जी इसकी अनबॉक्सिंग, ये देख सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे इसका कीबोर्ड दिया गया है। तो इस कीबोर्ड को अगर हम बाहर निकालेंगे तो ये इसका कीबोर्ड, यहाँ पे ये कुछ पार्टीशन बना के यहाँ पे ये इसका माउस है। तो अब इस बॉक्स को हम साइड पर कर देते हैं क्योंकि इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। अब हमने बात करनी है इन दोनों की। तो सबसे पहले अगर इसके कीबोर्ड के हवाले से बात की जाए तो काफ़ी एक इसका प्रिटी डिज़ाइन है, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन दिया हुआ है। अगर बैक पे बात की करें तो बैक पे कुछ इन्होंने इसके स्पेसिफिकेशंस के हवाले से बताया हुआ है, तो जिसको आप रीड कर सकते हैं। ये इसके स्पेसिफिकेशंस मेड इन चाइना, ये और ये इसके हाइट एडजस्टमेंट है, जिसको आप खोल के आगे से ऊपर भी कर सकते हैं। तो इसके अलावा यहाँ पे इसके बैटरीज डालने के लिए ये इसके हमें कैप दी गई है, जिससे हमें ओपन करके इसको पीछे साइड पे हम अगर करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा, बल्कि ऐसे ऊपर को करेंगे तो ये इसका कैप खुल जाएगा। और यहाँ पे दो हमने इसके अंदर सेल डाल दिए हैं, क्योंकि इसमें 2 सेल डलते हैं, AAA। और ये सेल के डायरेक्शन भी इन्होंने बताई हुई है कि किस तरह सेल डालना है। तो इसके अलावा अगर यहाँ पे बात करें
तो ये इसके सबसे ख़ास बात है कि इसके ऊपर कुछ बटन्स मेंशन किए हुए हैं जिनसे आप डायरेक्ट अपना वर्क कर सकते हैं। म्यूज़िक प्ले पॉज का है, ये साउंड का म्यूट करने का और कम ज़्यादा, और ये होम का, और ये मैसेज, और ये पीसी टर्न ऑफ करने का, और ये कैलकुलेटर का। मतलब आप कैलकुलेटर को प्रेस करेंगे तो डायरेक्ट ही आपका कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा आपके लैपटॉप और कंप्यूटर में। तो यहाँ पर देखें ये इन्होंने 4 बटन ब्लू कलर में जो कि बहुत ज़बरदस्त लग रहे हैं, और इसके अलावा ये बहुत ही इसके बटन्स सॉफ्ट हैं और काफ़ी ज़बरदस्त इसकी क्वालिटी है। और इसको हम इस्तेमाल जब करते हैं तो ये वाकई इसकी क्वालिटी बहुत ही अमेजिंग है और ये काफ़ी स्लिम और ज़बरदस्त है। तो चलिए जी अब इसके माउस की बात करते हैं। तो माउस तो बहुत ही ज़बरदस्त डिज़ाइन उन्होंने दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक अजीब इन्होंने कर्व दी हुई है और वो बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। इसको आप पकड़ने में और इस्तेमाल करने में काफ़ी ये इजी हो जाता है। तो यहाँ पे 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस ऑप्टिकल माउस तो ये इन्होंने बताया हुआ है, और फॉर होम और ऑफिस यूज़ मेड इन चाइना। ये इसका यहाँ पे लेज़र है और यहाँ पे ये इसकी 2 बैटरी इसकी जगह है। तो ये यहाँ पे इन्होंने अंदर ही जगह बनाई है ताकि इसके सेंसर को आप इजीली इसके माउस के अंदर ही इंसर्ट करके सेव रख सकें ताकि ये सेंसर आपसे गुम ना हो जाए, क्योंकि ये सेंसर जो है ये यही इसकी मेन चीज़ है। क्योंकि अगर ये सेंसर गुम गया तो ये आपको दोबारा नहीं मिलेगा और ये फिर आपकी दोनों चीज़ें किसी इस्तेमाल की नहीं रहेंगी। तो इसका सेंसर का आपने ज़रूर ख्याल रखना है, उसको केयर से रखना है और इस्तेमाल के बाद आप इसको यहाँ पे वापस लगा सकते हैं। तो यहाँ से ये बिल्कुल सेफ रहेगा। तो इसमें ये बटन्स और 2 बटन और ये इसका स्क्रॉलिंग व्हील है और स्क्रॉलिंग व्हील के ऊपर भी एक बटन है और ये एक अलग से बटन दिया हुआ है जो कि इसकी स्पीड के लिए है। 3 तरह की स्पीड्स के लिए है कि आप इसकी स्पीड को जो इसकी कर्सर स्पीड है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं इस बटन के ज़रिए। 3 तरह की आपको स्पीड दी जाती हैं। तो ये अगर इसकी प्राइस के हवाले से बात की जाए वायरलेस की माउस की, तो इसकी जो प्राइस है ये हमें 1500 रुपीज़ का मिला है। और ये मुख्तलिफ सिटीज़ में इसकी प्राइस मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन यहाँ से हमें ये 1500 रुपीज़ का मिला है और बहुत ज़बरदस्त की क्वालिटी है। तो दोस्तों ये तो थी आज की हमारी इस वायरलेस माउस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग और रिव्यू। उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए हुए बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। तो इसी तरह मिलते हैं किसी नेक्स्ट चीज़ की अनबॉक्सिंग रिव्यू के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।